नमस्कार दोस्तों, ये है हीरो पैशन प्रो और इसका जैसे ही सेल्फ प्रेस करते हैं लगता है कि इंजन के अंदर कुछ आवाज़ करता, पूरे अंदर में कुछ टूट गया है। अगर हीरो का कोई भी बाइक है, अगर ऐसा प्रॉब्लम होता है तो आप देखिए, मैं अभी इसको खोल रहा हूँ। खोलने के बाद इसमें सेल्फ रोलर चेंज करेंगे तो प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होता तो आप सेल्फ कार्बन और उसका आर्मेचर में ग्रीस लगा के इसके बाद में वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इन्फॉर्मेशन अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।